एवरीवन, आप सभी का स्वागत है I-Toyverse&Games में। आज अपन लोग फिर से एक बार करने वाले हैं एक बेब्लेड का रिव्यू। तो ये है विंग पेगासस, इसको आप देख सकते हैं। तो चलिए इसके पैकेट को देख लेते हैं, फिर निकालते हैं इसको पैकेट से बाहर। यहाँ पर आप देख सकते हैं विंग पेगासस बना हुआ है। यहाँ पर लॉन्चर, यहाँ पर थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन, पीछे की तरफ भी वही इन्फॉर्मेशन। तो जी वाला बेब्लेड सिर्फ मांगा में अपीयर हुआ है, बेब्लेड मेटल फ्यूज सीरीज़ की, और क्या कहते हैं उसमें अपीयर नहीं हुआ है एनिमे में। तो चलिए खोल लेते हैं इसको, तो निकालते हैं। यहाँ पर फिर निकला अपन का जी, फिर उसके बाद अपना बेब्लेड। अब यहाँ पर होएगा लॉन्चर, ये लॉन्चर। अब यहाँ पर रस्सी, तो अपन ने सब निकाल लिया। यहाँ पर है अपना बेब्लेड, यहाँ पर है अपनी रस्सी, और यहाँ पर अपना दूसरे पार्ट्स बेब्लेड के। चलिए मैं इन सबको असेंबल कर लेता हूँ, फिर आपको बेब्लेड को दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सभी बेब्लेड के पार्ट्स पे लगा लिए हैं स्टिकर, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको असेंबल करना करते हैं शुरू। चलिए सबसे पहले उठाते हैं पर लोग जी। तो ये है अपना फ्यूज़न व्हील, ये फ्यूज़न व्हील का ऊपर का हिस्सा। तो अब ये हो गया 2D फ्यूज़न व्हील। बढ़िया, इसको दो टाइप से कर सकते हैं पर लोग, एक ऐसा, एक ये वाला मोड। पर मैं इसको ऐसे ही रखूँगा, तो ऐसा ज़्यादा अच्छा लगता है। लगाते हैं अपन लोग इसकी ऊपर वाली लेयर, फिर उसके बाद लगाएंगे अपन लोग नीचे वाला। जी वाला नहीं लगाएंगे, जेन ने गलत दे दिया है, ओरिजिनल में लगता है जी वाला। तो इसको लगाएंगे इधर पे, और इसकी जो टिप भी निकल रही है इसको मैं फिर से लगा देता हूँ, और यहाँ पर जी लगा दिया। और उसके बाद अब अपन लोग इसको कर देते हैं बोल्ट से, इसको कर देते हैं कस इसकी फेस बोल्ट से। को लगा देते हैं, इसको कर देते हैं इससे टाइट। तो यहाँ पर अपना तैयार है विंग पेगासस पूरी तरह बन के। क्या बढ़िया लग रहा है जी बेब्लेड। तो चलिए अब इसकी बैटल करवा लेते हैं कुछ दूसरे बेब्लेड्स के संग। चलिए सबसे पहले अपन लोग बैटल करवाते हैं बिग बैंग पेगासस से, विंग पेगासस की। तो चलिए पर मैं अपना स्टेडियम ले आया हूँ, तो सबसे पहले कर लेते हैं अपन लोग स्पिन टेस्ट विंग पेगासस का। 3, 2, 1 यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया अटैक टाइप बेब्लेड है ये, बहुत ही तेज़ी से चल रहा है। बढ़िया आवाज़ भी आ रही होगी आपको, समझ में आ रहा होगा इसमें बहुत अच्छी अटैक पावर है। देख सकते हैं आप, थोड़ी तेज घूमता है क्योंकि इसकी जो नीचे की अपन को वो दी गई है टिप, वो अपन को रॉन्ग दी गई है। वो स्पिन ट्रैक तो सही है, तो जो टिप दी गई है वो रॉन्ग दी गई है। वो और भी फ्लैट टिप आती है जिससे और तेज़ चलता है। चलिए अपन ने इसकी टेस्टिंग देख ली, अब करवाते हैं इसकी बैटल के लिए सबसे पहले चला रहा हूँ अपने विंग पैग पेगासस को। 3, 2, 1 अब चलाते हैं अपन लोग विंग पेगासस को। 3, 2, 1 होता है शुरू। यहाँ पर चल गया विंग पेगासस बढ़िया तक कर देते हुए, बहुत खतरनाक वाली। मैं थोड़ा कैमरा एंगल सही करता हूँ, अब आपको दिख रहा होगा अच्छे से। यहाँ पर 4 चक्कर लगाते हुए विंग पेगासस की। विंग पेगासस तो अटैक ही नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों। तो लगेगा, लगता है जब करेगा। और अब करा, टक्कर होते हुए दिखता है, और ये नॉकआउट कर दिया गया विंग पेगासस को। सॉरी बिग बैंग पेगासस को। तो यहाँ पर जीतता है अपना विंग पेगासस। अब एक बार और फाइट करवाते हैं दूसरे बेब्लेड के संग विंग पेगासस की। तो चलिए अब ये दोनों बूटलेग थे, तो ये रैपिडिटी ब्रांड का है बेब्लेड। तो अपन लोग अभी ओरिजिनल टकाराटोमी के बेब्लेड से करवाते हैं इसकी बैटल, जो कि है यहाँ पर बर्न कैंसर या बर्न गैसर। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। टीम लड़ाई या बर्न कैंसर में गलती, बर्न कैंसर को नॉकआउट कर दिया विंग पेगासस ने आराम से। तो ये मैच भी अपना विंग पेगासस जीतते हुए। चलिए अब एक और से फाइट करवाते हैं अपन लोग, ये बैटल करवाते हैं ट्विस्टेड टेम्पो से। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। और यहाँ पर लड़ाई शुरू, ट्विस्टेड टेम्पो बीच का मैदान पकड़ते हुए और चारों तरफ घूमते हुए विंग पेगासस। देखते हैं कौन जीत पाता है। बढ़िया टक्कर। यहाँ पर विंग पेगासस की स्पीड कम होते हुए, और ट्विस्टेड टेम्पो की बिल्कुल नहीं। और यहाँ पर मुझे लगता है आराम से ट्विस्टेड टेम्पो जीत जाएगा, और ट्विस्टेड टेम्पो जीत गया। तो यहाँ पर ट्विस्टेड टेम्पो जीतते हुए। चलिए एक और बेब्लेड से करवाते हैं बैटल। चलिए अब बैटल करवाते हैं अपन लोग एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर से या एल ड्रैगो डिस्ट्रॉय से। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। 3, 2, 1 हो जाए शुरू। ओ बढ़िया टक्कर, खतरनाक वाली।
और यहाँ पर ट्विस्टेड टेम्पो ने बड़ी खतरनाक टक्कर दी है और उसका बैलेंस बिगड़ चुका है एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर का। देखते हैं क्या होता है। और दोनों एक दूसरे के चक्कर काटते हुए, पर बैलेंस बहुत ही बुरी तरीक़ा से बिगड़ा हुआ और यहाँ पर एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर हारता हुआ और विंग पेगासस जीतता हुआ। ये बहुत बढ़िया फाइट थी। तो यहाँ पर अपन ने अलग अलग बेब्लेड से फाइट करके भी देख ली विंग पेगासस की। तो ये बूटलैग है, पर बहुत ही अच्छा बूटलैग है विंग पेगासस का। तो यहाँ पर होता है रिव्यूज़ का ख़त्म। तो थैंक यू फॉर वाचिंग एवरीवन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, वीडियो को कमेंट कीजिएगा वीडियो पे आपको क्या वीडियो में अच्छा लगा। और ऐसे ही एक्शन फिगर और बेब्लेड वीडियो देखने लेने के लिए बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो ये वाला बेब्लेड बहुत अच्छा है, मैं इसको फुल रेटिंग दूंगा 10 आउट ऑफ 10। तो बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।